वंस अगेन वेलकम टू एसएन ऑटोमोटिव। आज हमारे पास ये ऑडी की Q3 आई है। गाड़ी हम लोग बदलापुर से पिकअप करके लाए। हम लोग के पास आपके लिए पिक एंड ड्रॉप का फ्री सर्विस भी अवेलेबल है। तो गाड़ी में सबसे पहले जो हम लोग काम करने वाले हैं उसमें आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। गाड़ी जब भी हम लोग थोड़ा सा रगड़ रोड के ऊपर चलाते हैं उसमें सस्पेंशन में काफ़ी ज़्यादा साउंड आता है, तो वो हम लोग खोल के क्लाइंट को एस्टिमेशन दे के उनका कंफर्मेशन लेके फिर उसका काम करें। उसी के साथ गाड़ी में और 2-3 माइनर प्रॉब्लम्स थे, जैसे कि उसका ट्रैक्शन कंट्रोल का लाइट जो है ऑलवेज ऑन रहता है। उसी के साथ लेफ्ट साइड का मिरर जो है वो भी अच्छे से एक्चुएट नहीं हो रहा है। तो ये रहे मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल फॉल्ट्स। बाकी गाड़ी इलेक्ट्रिकली बहुत ही बढ़िया कंडीशन में। कॉस्मेटिक चीज़ों में हम लोग गाड़ी का जो सबसे पहले रेयर बम्पर है उसको हम लोग अच्छे से पेंट करने वाले हैं। राइट साइड का रियर क्वार्टर पैनल क्लाइंट ने किसी लोकल पेंटर से पेंट किया था, तो उसके ऊपर जैसे आपको पता है लोकल पेंटिंग में आपको कुछ गारंटी वारंटी मिलती नहीं है। कलर की क्वालिटी कम रहने की वजह से आप देख सकते हो बबल्स आए हुए हैं, उसके ऊपर का कलर जो वो फूट के अंदर का पुट्टी जो है पूरा विजिबल है। तो हम लोग उसको भी अच्छे से रेक्टिफाई करेंगे। उसी के साथ लेफ्ट साइड का फ्रंट डोर के ऊपर भी माइनर स्क्रैच है और भी गाड़ी के ऊपर माइनर स्क्रैचेस है, जिसको हम लोग डिटेलिंग में कवर करने वाले हैं। गाड़ी के ऊपर ये जो आप माइनर स्क्रैचेस देख रहे हो इसको हम लोग डिटेलिंग में रेक्टिफाई करेंगे। इसको पेंटिंग करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। उसी के साथ बॉनेट के ऊपर भी अगर आप देख सकते हो तो ये देखो यहाँ पे एक लाइन है, यहाँ पे एक लाइन है, यहाँ पे काफी ज्यादा स्वर्ल्स भी है। जो आप गोल गोल मार्क्स जो दिख रहे हो वो भी काफी ज्यादा स्वर्ल्स है। उसको भी हम लोग डिटेलिंग में ही रेक्टिफाई करेंगे। इसके लिए कोई भी पेंटिंग की प्रोसेस की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो जहाँ पे हम लोग को जरूरत है वही जगह को हम लोग पेंट करने वाले हैं। डिटेलिंग के प्रोसेस में हम लोग ये जो गाड़ी के ऊपर हार्ड वाटर सैचुरेट होने की वजह से जो सॉल्ट डिपोजिशन रहता है उसका कंटामिनेशन जो है, जिसके वजह से गाड़ी का कलर पूरा डल गिरता है, एज वेल एज रस्टिंग का प्रॉब्लम होता है, उसको भी हम लोग रेक्टिफाई करने वाले हैं। तो ये पूरा कंटामिनेशन जितने भी एजेस के ऊपर है, यहाँ पे ये एजेस के ऊपर, उसको चलिए वीडियो इंटरेस्टिंग रहने वाला है। गाड़ी लास्ट में बहुत सुंदर टर्नआउट होगी। कोई बोल नहीं पाता गाड़ी कम से कम 5 से 6 साल पुराना है, ऐसा लगता है गाड़ी अब भी जस्ट शोरूम से बाहर आया हो। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।